और वहीं सितारगंज में भी आफत की बारिश, भारी बारिश से बड़ी परेशानी, जिला प्रशासन ने लोगों को किया रेस्क्यू। उधम सिंह नगर में जलभराव में फंसे लोगों का रेस्क्यू, एसडीआरएफ की टीम ने किया रेस्क्यू, 100 से अधिक लोगों का किया रेस्क्यू। बात सितारगंज की करें तो वहां पर भी बारिश के हालात काफी बिगड़ गए हैं। शक्ति फॉर्म में फंसे लोगों को पुलिस ने रेस्क्यू कर सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया। मुख्य बाजार और नगर के बाईपास पर पानी आ गया, पर बारिश रुकने के बाद धीरे धीरे ये कम होता रहा, जिसके बाद लोगों ने राहत की सांस ली। और उधर हल्द्वानी और उसके आसपास के क्षेत्रों में भी भारी बारिश